कंप्यूटर से एनवीएमई एसएसडी हटाना और साडा एसएसडी लगाना है। यही नहीं, अभी और सुनिए। गाइस तो ये वाला पीसी ऑन होता है और सीधा रिकवरी का ऑप्शन खुल जाता है। कस्टमर बोल रहे विंडो चेंज करने से ठीक हो जाएगा, लेकिन बायस चेक करने पर पता चला बूट ऑप्शन में कुछ नहीं शो कर रहा। एसएसडी को खोलकर दोबारा लगाए फिर भी ऑन करने पे बायस खोल रहा, मतलब ये एसएसडी खत्म। और अभी रैम एसएसडी का प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है। जिनको भी अपग्रेड करवाना हो या न्यू पीसी लेना हो ले लो, ये प्राइस दोबारा नहीं मिलेगा। न्यू 240 जीबी का गीगाबाइट का एसएसडी लगाकर विंडो इंस्टॉल कर देते। चलो अब एक लाइक ठोक देना। बाय बाय टाटा।